तो कैसे हो? आज एक ऐसी न्यूज़ लाया हूँ जिस पे मुझे खुद भरोसा नहीं हो रहा है। जी हाँ, सही सुना आपने। मुझे खुद भरोसा नहीं हो रहा है कि हमारे आयरन मैन कमबैक कर रहे हैं मार्वल में। जी हाँ, आयरन मैन इज़ बैक बेबी। बता दें कि यहाँ ऑफ़िशियली अनाउंस हो चुका है कि रॉबर्ट डाउनी जूनियर एज़ आयरन मैन कमबैक कर रहे हैं अपने 2 अपकमिंग प्रोजेक्ट के साथ। जिसमें कि पहला आर्मर वॉर, जिसमें वो एक गेस्ट अपीयरेंस करते हुए नजर आएंगे, जबकि अवेंजर सीक्रेट वॉर में एक बड़ा रोल वो प्ले करते हुए नजर आएंगे।